तो आप देख सकते हैं मैं बना रही हूँ अभी चाय, क्योंकि हमारे तरफ बहुत ज़्यादा बारिश हो रही है, बहुत तेज़ बारिश हो रही है। और मैं भी किचन में हूँ, अभी चाय बना रही हूँ। और अभी दूध लाई हूँ, तो अपनी लड़की के लिए मैं दूध गर्म भी करूँगी और लड़की को मैं दूँगी दूध पीने के लिए। और मैं अपनी लड़की के लिए ये रस का पैकेट लाई थी, जो कि मेरी लड़की को काफ़ी पसंद है, तो मैं ये उसके लिए ही लाती हूँ, अपने लिए नहीं लाती हूँ। और ये मेरा मन कर रहा था आज नमकीन खाने का मुरमुरा, तो मैंने एक अपने लिए लाई हूँ, एक अपनी बेटी के लिए लाई हूँ। और शाम का टाइम है और मैं आज बनाऊँगी एक दाल पिट्ठी। और शाम का टाइम हो गया है, आप देख सकते हैं बहुत तेज़ बारिश हो रही है, इतना बारिश हो रही है। आप देख सकते हैं यहाँ तक हमारा आ जाता है पानी पूरा छत पे, पूरा छत हमारा देख सकते हैं पानी से पूरा गीला हो जाता है। और देख सकते हैं कि अभी लाइट हमारा नहीं है, क्योंकि लाइट अभी में चली गई है, मतलब थोड़ी देर हो गया तब तक नहीं आई है। तो मेरी लड़की अभी सो रही है यहाँ कमरे में, आप देख सकते हो अभी सोई हुई है। अभी उसको भी हुआ मतलब कि 1 घंटे हुआ सोए हुए, क्योंकि मैं दूध लाने गई थी अपनी लड़की को सुला के। तो अभी मैं किचन में चाय बना रही हूँ, क्योंकि शाम का टाइम हो गया है। तो चाय मैं पीऊँगी, उसके बाद से खाना बनाऊँगी। तो अभी देख सकते हैं कि अभी मेरा चाय उबल रहा है, मैं धीमे करके गई थी। तो आज काफ़ी बारिश तेज़ हो रहा था, तो मैं अभी मतलब कि दूध लेके आई हूँ, तो अभी चाय बना रही हूँ। चाय पीने के बाद और अभी लाइट भी हमारी चली हुई है।